हेलो एवरीवन, वेलकम टू दिस वीडियो। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है, जब आपने न्यू मोबाइल लिया था उस वक्त आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल ठीक थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है। जब भी आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देखते हो या कोई सॉन्ग सुनते हो तो वहाँ पे जो आवाज़ होती है वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से आप कई बार ये भी सोचते हो कि आप अपने मोबाइल के स्पीकर को रिपेयर भी करवा लो। लेकिन दोस्तों, ये सब करने की आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिसको यूज़ करते हुए आपके मोबाइल की स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। आप अपनी मर्ज़ी से जितनी भी साउंड को इंक्रीज़ करना चाहें आप इजीली कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखना है, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को स्किप करके चले जाएंगे तो हो सकता है कि आपका स्पीकर डैमेज हो जाए। मैं नहीं चाहता कि आपको कोई भी नुकसान हो, तो आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। और हम जल्दी से टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने सिर्फ एक 2 से 3 MB की एक ऐप डाउनलोड कर लेनी है। वो ऐप कौन सी है, वो उसके लिए आपने यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने वॉल्यूम बूस्टर लिखना है और इसको सर्च कर लेना है और आपने इस वाली ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। ये वाली ऐप मैं आपको दिखा देता हूँ। इस ऐप को आपने इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं जल्दी से इसको आपके लिए ओपन कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर देता हूँ, तो ये आपके सामने इस तरीके से ऐप ओपन हो जाएगी। दोस्तों, अब आपने क्या करना है, आपने इस वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद आपने सेटिंग पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट पे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। सो गाइज, मैं आपको जो मशवरा दूंगा वो ये है कि आपने यहाँ पे 80% तक वॉल्यूम को इंक्रीज कर लेना है। अगर आप 80% से ज़्यादा करेंगे, 90% कर लेंगे, 100% कर लेंगे, तो हो सकता है कि आपका मोबाइल का जो स्पीकर है वो डैमेज हो जाए, ख़राब हो जाए। सो आपने इसको 80% कर लेना है, 80% से ज़्यादा आपने इसको नहीं रखना। ये सेटिंग करने के बाद आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी और आप यहाँ से भी इसको बूस्ट करना चाहो तो थोड़ा बहुत कर सकते हो। सो गाइज़, आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि आपके पास इस तरह की मज़ीद यूज़फुल वीडियोज़ हमेशा पहुँचते रहें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।